अंजीर के फल भले ही स्वाद में अच्छे होते हैं, लेकिन ये असल में ज्यादा पौष्टिक नहीं होते, इसलिए हॉर्नबिल्स को इन्हें ज्यादा मात्रा में खाना पड़ता है और इन्हें खाते खाते ये थक भी जाते होंगे। लेकिन ये सबको मुफ्त में नहीं मिलता। एक अंजीर का पेड़ बहुत सारे हॉर्नबिल्स को अपनी तरफ खींच सकता है। इस खाने को लेकर इनके बीच कड़ा मुकाबला होता है। नरों के बीच हो रही इस हवाई धक्का मुक्की को पहली बार कैमरे में कैद किया गया है और ये ऐसा क्यों करते हैं ये अभी तक किसी को समझ नहीं आया। हो सकता है कि खाने के लिए ये पक्षी आपस में झगड़ रहे हो, लेकिन ऐसा लगता है कि बात सिर्फ इतनी नहीं है।